नमस्कार दोस्तों। नमस्कार। इस वक्त जो पंजाब के हाल हो रहे हैं बहुत ज़्यादा बुरे हो रहे हैं और इस वक्त जो है ना सबसे ज़्यादा ज़रूरत उनको हमारी है और हमारी हेल्प की है। तो पंजाब इंतज़ार कर रहा है इस भारत के वासियों का जो उनकी आगे बढ़ के मदद कर सके। दोस्तों, सिख कम्युनिटी ने हमेशा सभी मैं सभी कौम बोलूँगा तो एक बात सीधी ये कहूँगा कि सबसे पहले उन्होंने किसी भी प्राकृतिक आपदा या किसी भी तरह की मैन मेड डिजास्टर हो, चाहे वो नेचुरल डिजास्टर हो, इस भारत देश के अंदर खड़े होकर उन्होंने मदद करी है। उनकी सिर्फ एक ही धर्म होता है और वो होता है इंसानियत का। और आज पंजाब को उसी इंसानियत की जरूरत है सभी से। आप सबको हेल्प करनी है उनकी और जितना ज़्यादा हो सके पॉसिबल उनकी हेल्प कीजिए। जय हिंद, जय भारत।